bondage. I never wanted bondage. I am a free, liberated person. I am spirit. I am not a woman. Stop looking at me as a woman. You are just seeing my exterior all the time, judging me. That's your problem. Get out of my life if you can't understand me. I am not expecting any help or love or cooperation or respect. I told you I don't even ask, I don't deserve, I don't want, I don't expect any respect or attention from you. I don't want attention. I'm sick and tired of even this speaking on mics and things like that. I feel I've already spoken so much, I've already written so much. I don't seek attention. Where is the problem? The problem is in you, not me. I'm a free woman. I mean, I'm a free person. Let me live freely. Because all the bondage is inside you, the person. If I have cleared all my bondage, of course, I had my own sorrows. But I have overcome that. I don't expect a thing from anyone. I'm the happiest of all. I do things which I want to do. The time is mine. My thoughts are mine. My mind space is mine. I'll do what I want to do. My time is mine. I'll do with my whatever I want to do with my time. I will not give you time unless I decide to give you time. Don't ask for time. Don't seek attention from me. I will give you attention when I want to give. Because I am not seeking attention from anyone. Know that. Speak, speak. So you should be that free. Don't expect anything from you. You're free. And people will handle you accordingly. And tell them to handle you properly. Don't be anyone's slaves. Thank you for the encouraging words on independence from people's opinion. Very useful. My question is, the moment the soul comes out of Parabrahma Loka, The soul comes out of Parabrahma Loka, we come into creation, we take different births, from the first to whatever number. So, we take up an identity, even before we take birth. The moment we exit Parabrahma Loka, we have an identity. And we're supposed to drop that also when we go back to Mukti, all the koshas and everything. Now, when we are still in creation, but we reach a point where we have more or less over everything, more or less. When we are more or less over everything, but we are still... The last line is not clear. When we are still in creation, but we have outgrown most attachments and we are willing to merge back. At such a moment, we are still working for God. So we are not merging back. We are in creation, but we don't want to have the identity, but it's there. We want to lose the identity of the individual soul. But we are still in creation. We are still in creation. Not gone back to God yet. But we are still in creation working for God. Then how do we treat our individual identity and not make it an ego? My first advice is forget the words that you have inside you. Whatever you have learned, keep it aside. Separate two things. Separate two things. One is your realizations which are inside you, right? Second is the practical aspect of living in this world. They are two different things. Don't mix up. This Parbrahm and all, you know, I have seen so many sadhus just talking of all this. But when it comes to practical application, they are total failures. So either we don't live in this world, we go and have one cave hired in the Himalayas. Let's go and hire a cave, air-conditioned one. What I'm saying is, transcend now. Your time is when you have to just unlearn or forget what you know. Even this transition of a soul or that. See, Guruji has written because
he was actually there. He is so knowledgeable, and he had to revive that knowledge and leave it for people to know. So he's documented and kept it in the books. We have to understand that we are different, our destinies are different, everyone's destiny is different. We have to tackle our destiny. That is one point. Second point is, living in this world is a very different thing. The practical applications or the implications are very different. This is something which you have to master. Do not mix up. Do not mix up. Like I say, when we are meditating or when we are in a good state of mind, we are that. But the world is not that. Why I'm speaking so fire in a fiery manner to this lady? That's because people mess with you. What I'm trying to say is that if you don't mess with people, people mess with you. Stop people, tell people, or make sure that people don't mess with you beyond a point, so that I can coexist peacefully. Why should anyone rob me of my peace of mind? It's your right. If you want to lead a quiet, peaceful life, it's your right. So make sure, like they say, shakti and yukti. Sirf shakti se kaam nahi chalega, yukti lagani padegi, jugat lagani padegi. Aap samajh rahe ho? Hum to chaos ya problem kisi ko nahi de rahe hain, par log agar chade hi aa rahe hain, karte hi ja rahe hain, hame pareshan kar rahe hain, मैं क्यों लूंगी किसी को नॉनसेंस? आई मीन आई एम वेरी क्लियर, दीज आर माई थॉट्स एंड ओपिनियन. इफ यू थिंक यू वॉन्ट टू टेक द रबिश ऑफ पीपल, टेक इट, बट आई डोंट सजेस्ट यू टेक इट, बिकॉज आई मीन वॉट राइट हैव पीपल गॉट टू बॉदर मी ऑल द टाइम? एंड इन द वर्स्ट सिचुएशन, इफ थिंग्स डोंट रिजॉल्व, इफ आई वर इन योर प्लेस, आई विल चेंज माई रेजिडेंस, आई विल गो अवे, फॉरगेट इट, बियॉन्ड अ पॉइंट. कौन किसी के साथ बंधा है? तू भी मुक्त, मैं भी मुक्त, चल राम भजन करें, बहुत हुआ. किसी से बंधे नहीं है. किसी को सताओ मत, किसी को तंग नहीं करो, किसी का कोई हक मत मारो, किसी की बुराई नहीं करो, चुगली नहीं करो, कुछ भी नहीं करो, किसी का बुरा मत चाहो. जब तुम कर ही नहीं रहे हो, तुम्हें लोग जबरदस्ती लताड़ रहे हैं, फॉर नो रीजन हैरेस करे जा रहे हैं, और 1 साल, 10 साल, 5 साल हो गया भाई, और हमारी कोई भी अच्छी बात उनको नहीं पहुंचती है. हम थक गए उनको बोल बोल के कि भैया तेरा भी भला, मेरा भी भला. ऐसा थोड़ी कि तेरा भला और मेरा बुरा हो. क्या दुनिया है आज की, बदमाश है दुनिया. खुद में अपने वीकनेसेस हैं, हमको बोलते तुम्हारे अंदर वीकनेस है. अरे भाई जबरदस्ती की सौदागिरी है, कह को मानने का. वाई यू वॉन्ट टू बिलीव कि उनकी नहीं, हमारी गलती. हमारी क्या गलती है भाई? ना समझ करके छोड़ दिया, माफ कर दिया 100 बार, फिर भी मेरे सर पे चढ़ के नाचेगा क्या? तो मेरा क्या होएगा? जो मैं इतना ध्यान कर करके अपना जीवन चेंज किया, मन चेंज किया, शांति में जीना चाहती हूँ, एकांत चाहती हूँ, क्या एक योगी की आखिरी इच्छा क्या हो सकती है कि मेरे को शांति में जीने दो, एकांत दे दो और मेरे को छोड़ दो थोड़ी देर के लिए. आई एम नॉट सेइंग पूरा छोड़, कोई छोड़ता भी नहीं है, छोड़ भी नहीं सकता. 1 घंटा 2 घंटा जैसे आपका काम है, वो एकांत का काम है. आप शरीर से अकेले हो गए, कोई आता नहीं घर में, पर जो ये बॉम्ब छोड़ दें लोग, धड़ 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 की दिमाग ही फूट जाए, विस्फोट पे विस्फोट. अरे तुमको किसने बोला है उसका नॉनसेंस? मैं तो आपकी जगह हूं, मैं तो ये बोलो, 1 बार 2 बार 10 बार माफ किया, 10 बार क्वेश्चन किया, या तो वो एक है, या तो तू इधर से जाएगा या मैं जाऊँ, या तो तू चुप करेगा या मैं, फैसला तो होगा. मैं नहीं ऐसे बड़बड़ बड़बड़ बकर बकर रोज झगड़े रोज झगड़े. क्या झगड़ा? फैसला लो. कब तक चलेगा ये झगड़ा? या तो नेबर अच्छा है या नहीं है, या तो वो छोड़ के जाएगा या मैं छेड़ के जाऊँ, या तो तू चुप रहेगा या मैं चुप रहूंगी. तू नहीं चुप रहेगा तो मैं चुप रहूंगी, और ऐसा चुप रहूंगी कि तू कभी तरस जाएगा, एक शब्द नहीं बोलूंगी. ऐसा भी चुप आता है मेरे को. ऐसा कर लो, फिर भी सॉल्यूशन नहीं है तो इधर दे गेट लॉस्ट और वी गेट लॉस्ट. बट आई एम नॉट गोइंग टू लिव इन हेल ऑल माई लाइफ बिकॉज ऑफ समबडी. आई एम वेरी श्योर ऑफ दैट.
क्यों? औरत है, किसी का भी रविश लेगी, क्यों? औरत है तो क्या कमजोर है? निर्णय ले सकती है, ले सकती है निर्णय। तुम 10 हो तो क्या हो गया? मैं 20 के बराबर हूं, सामने तो आ। औरत है, अकेली है, क्या कर सकती है? जो वो मैं कर सकती हूँ तू सोच भी नहीं सकता। मेरी जैसी तो उसको ऐसा उतार के आए नीचे और दो लगा के आए कि तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे को तंग करने की। ऐसा कड़क होना पड़ेगा, ऐसा ये ऋषिपन और वो जी वो अलग जगह है। आत्मा परमात्मा एक जगह है, सच्चाई दुनिया की अलग है। बी वेरी प्रैक्टिकल। ऐसा कोई बेवकूफ कहेगा लाओ आपका पैसा हम लगा देते हैं मार्केट में, हम आपको आशीर्वाद देते हैं, आप अपना पैसा देते हैं क्या? देते हैं तो आप फिर मूर्ख है। लाइए लाइए आपका 1 का 100 करके दिखाते हैं, आप देते हैं क्या पैसा? कौन देता है? तो लाइफ दे देते हैं, पीस ऑफ माइंड दे देते हैं, न्यूसेंस रहते हैं किसी का। होगा भाई तू करोड़पति, होगा तू महान, अपने घर तक है ना, मेरे घर में आने की जरूरत नहीं है, दूर रहे। होगा भाई, वो बोलता है मैं ग्रेट हूँ, होगा है, अपने तक है ना। तू बोलता है तू ग्रेट है तो तू ग्रेट है, मेरे लिए तो नहीं है ना, मेरे लिए तो मुसीबत है। मैं क्यों उसका मुसीबत लूं? ऐसे कितने सारे इन्फ्लेटेड ईगोज हैं हमारे आसपास जो इतने दुखी हैं, खुद है और हमको दुखी करते रहते हैं और उतरते ही नहीं, बात नीचे ही नहीं लाते, अड़े रहेंगे सालों साल झगड़ा है भाई। बाउंड्री डिस्प्यूट है तो शायद हो कि नहीं हो। लोगों के घरों में झगड़ा है कि बाउंड्री डिस्प्यूट है, हमारा वो भी नहीं। आप खाते हो ना, कमाते हो ना, वो अपना खा रहा है कमा रहा है ना, जबरदस्ती मेरी जिंदगी में क्यों घुस रहे हो? जो ऐसा कड़क होके रहोगे ना तब जी पाओगे, वरना दुनिया नोच नोच के खाएगी। ये जो बहुत अच्छापना है, आदर्शपना, सात्विकपना और भलाई, कि हमने बहुत सारी लाइट चैनल की, हमने उसको बहुत आशीर्वाद दिया, हमने उसको बहुत अच्छा चाहा, अरे भाई वो पत्थर का बना है उसको कुछ असर ही नहीं हो रहा है, वो चैनल का क्या करेंगे? वो वहां से सिर्फ खराब ही चीज दे रहा है मेरे लिए, उसका क्या करने का है? रख अपने पास, अच्छाई बुराई तेरी है, तेरी वेल्थ तेरे पास है, रख। यू आर द ओनर ऑफ दैट वेल्थ हियर, तेरे पास रख, मेरे को तेरे से कुछ नहीं चाहिए। बहुत ज्यादा तकलीफ है, बोरिया बिस्तर बांधो और निकलो। पर किसी का नॉनसेंस एक लिमिट के बाद नहीं लेने का, समझी? हाँ, और ऐसे ही मां नहीं बोलना, मन से बोलना, आई मीन इट। अपनी रक्षा खुद करेंगे ना, कौन आके बोलेगा, कौन हमारी रक्षा करेगा? हमको क्या समझ नहीं आ रहा, लोग बेवकूफ बना रहे हैं हमको। खुद से जितना दान देना है दान दे दो, जितना प्यार करना है प्यार करो, जितनी दोस्ती फ्रेंडशिप लाड प्यार जिसको जो करना है करो, अपनी मर्जी से करना, किसी के कहने पे नहीं करना। कोई हमें जबरदस्ती ना कि मेरे को भी पूछो, मेरे से वो कर, मेरे को अटेंशन दे, मेरे को प्यार दे, मेरे कंट्रोल में रहे, व्हाट रबिश। मेरा मन करेगा तो इससे 100 गुना करूंगी, पर जब मन में आएगा, डोंट कंट्रोल मी थ्रू माई माइंड और योर माइंड, ये सब माइंड प्ले है। डिश जो बॉम्ब है वो सब ऊपर है, इधर कुछ नहीं होता है। सब डिसिप्लिन्ड और एटिकेट वाले लोग हैं, बहुत शांति से बहुत अच्छे से ऐसा सब करके आते हैं कि हम तो बहुत पढ़े लिखे, बहुत ही सोफिस्टिकेटेड, बहुत एटिकेट वाले हैं, और अंदर सब तूफान है सबके, डा डिश लड़ाई वॉर है। अच्छे से देने का वापस, कोई बकवास करे तो एक लिमिट के बाद। भाई शराफत दिखा दी, हम शरीफ लोग हैं, बता दिया शरीफ हूँ, और कौन सी शराफत होती है? और कौन सी शराफत होती है? देखी नहीं औरतें कैसी होती हैं, पूरा उतार देती हैं पानी में। और मैं शरीफ हूँ, संस्कारी हूँ, तो मेरी जान लेगा, मैं ही मिली हूँ तो अभी देती हूँ ना, अभी वो एकदम सही ठिकाने पर बैठेगा वो। और फिर भी फैसला नहीं हो तो बोरिया बिस्तर उठा और जा। किसी के साथ कोई बंदिश नहीं है, कोई तुम्हारा मेरा है नहीं कि साथ रहना। ऐसे तो भी जी मैं गुरु जी हूं, सब मेरे साथ रहो, मेरी सेवा करो, क्या है ये? कब मैंने आपसे बोला मेरी सेवा करना? कोई जरूरत नहीं है सेवा करने की, मैं बहुत इंडिपेंडेंट हूँ,
मुझे पसंद ही नहीं है कोई मेरे पीछे पीछे भागे। वो कल्चर कहाँ है इधर, कौन किसके पीछे भाग रहा है? प्लीज स्टे कंफर्टेबल। क्या है ये, मैं आपके पीछे आप मेरे पीछे, क्या है ये? अभी आत्मा की बात की और अभी ये क्या कर रहे हैं? तुम्हारी कॉन्डक्ट तुमको ही फेल या पास कर रहा है ना। अभी मैंने आत्मा की बात की और मैं को मेरा चप्पल लेके पीछे आना, एक वो छतरी लेके आना पीछे, क्या है ये? सब फ्री है, अपने अपने घर जाओ, अपना घर भर संसार देखो, कमाई करो, सुख से रहो, इंडिपेंडेंटली रहो, किसी पे निर्भर मत हो, किसी से उम्मीद नहीं करो तुम्हें पैसा दे, तुम्हारी सेवा करे, तुम्हार को इज्जत दे, तुम्हारे आगे पीछे घूमे। क्यों पीछे कोई घूमे मेरे, खुद काम नहीं होता सारा? सारे काम हमको आते हम करेंगे। जान छुड़ाओ सबसे बाबा, मुश्किल कर रखी है या ये साइंस आपको नहीं आता, ये मैं बता सकती हूँ आपको, आप मेरे से सीख के जाना कि ये जो धागे हैं ना जो लोग बांध देते हैं, ये आपको पता नहीं लगेगा मन से कितने धागे, कितने लोग आपको जन्म जन्मांतर तक नहीं छोड़ते, मुसीबत होते हैं वो लोग। ये मेरी स्पेशलिटी है। सो ये अभी आत्मज्ञान सुना सब अच्छा है, उसको वहां तक रखना, वो मेडिटेशन तक रखना। संसार में रहना, प्रॉब्लम आ रही है रिजोल्व करो, रोज घर में झगड़ा क्यों है रिजोल्व करो। मान जा बेटा, मान जा, बेटा भी सोचता है, रोज 7 बार बोलती है, चौथे पे है, जरा 7 बार बोलेगी तब 8वीं बार सुनूंगा कि वो रोज बोलती है बेटा मान जा, बेटा मान जा, 2 बार हुआ है बेटा मान जा, वो गिन रहा है रोज, पीछे पड़ी रहती बेटा मान जा, 4 बेटा मान। उसको भी पता है पीछे पीछे लेके थाली लेके आएगी बेटा मान जा बेटा, तो वो भी कहेगा अभी और बोल, रोज इतना बोलती है। यू गेट माई पॉइंट? आप ही कंडीशन करके रखे हो लोगों को, किसी को तुमसे कोई उम्मीद नहीं होनी चाहिए, किसी को कोई तुमको हक नहीं है तंग करने का, किसी को हक नहीं है तुम्हें ये जताने का कि भैया हमारे हिसाब से चलो। क्यों चले? या तो तुम बोलो कि मुझे समझ ही नहीं, आप बोलते हो मेरे अंदर से भगवान, मेरे गुरुजी, मेरे जो भी हैं इष्ट देव या जो भी हैं, एक आवाज़ आपको बता रही है, आपको अंदर से रोशनी है, बस वो काफ़ी है, लोगों की मदद की ज़रूरत नहीं है। इसको बढ़ाओ और जो थ्योरी है उसको रख देना, आज जाके सब किताबें बंद कर देना। कलेक्शन जो है ना, ये नॉलेज का एक संदूक होता है ना, पेटी, पुराने ज़माने का बक्सा, उसमें लाना, उसको बंद कर देना और कहना ये शब्द, ये ज्ञान सब उनका है, बस हो गया, अभी अभी प्रैक्टिकल नॉलेज लेने का और उसको अप्लाई करने का। एंड बी अ स्ट्रांग वूमन। किसी से याचना करने की क्या जरूरत है कि मेरे को ध्यान दो या मेरे साथ अच्छा हो जाओ या मुझे तंग मत करो। हाँ, तंग मत करो, ये भी कोई प्लीड होती है? लोग इतने बदमाश हैं, तंग करते हैं क्यों? सेट है लाइफ और फील एट होम, ये आप ही का घर है। इनको लग रहा है कोई ये ना फील करे कि मैं मनसा फाउंडेशन से आई हूँ या आई एम, यू आर नॉट एन आउटसाइडर, योर क्वेश्चंस मे बी डिफरेंट, इट्स ऑल राइट। सो माय एडवाइस टू यू इज जस्ट गिव अप दैट थ्योरी, जस्ट फॉरगेट। डिसेंट ऑफ सोल वगैरह सिर्फ बहुत सूक्ष्म रूप में अपने किसी ध्यान में देख लो, जान लो, उससे कोई मतलब नहीं है। अभी तो जो प्रॉब्लम है सर में दर्द है तो उसका एड्रेस करो, प्रॉब्लम हेडेक हो गया है तो उसको देखो। अब सर पे एग्जाम है तो पढ़ाई करेंगे या थ्योरी करेंगे? आप लोग का जो करंट प्रॉब्लम है उसको फेस करो, दिस इज व्हाट आई टेल देम। छोटा बच्चा है तो भाई घर में रहो, उसका देखभाल करो, तबीयत अच्छा नहीं है तो अपना हेल्थ का देखो, पढ़ाई कर रहे हो तो एग्जाम में पास हो जाओ, करियर में प्रॉब्लम है तो प्लीज डोंट निग्लेक्ट योर करियर। सबका अलग लाइफ स्टेज है ना। सो जो भी आपका प्रॉब्लम है उसको एड्रेस करो, अच्छे से करो, कमज़ोर मत बनो और ये मत सोचो कि मैं अकेली हूँ, बाकी लोग तो ज़्यादा हैं तो मैं तो हल्की हो गई, वो मेरे सर पे भारी है। बिल्कुल भारी नहीं है। यहाँ से ज़्यादा लड़ाई करना, बाहर से मत करना। बाहर से एकदम जैसे कहते हैं ना, ताला लगा के बैठना, जो करना है करना और निकल जाना, रहना तो वहाँ रहो पर अच्छे से। बट तुम जैसे ही चेंज करोगी अपने को अंदर से, तुमने अपने सोच विचार चेंज किए, वो अभी जाके देखना उसका बिहेवियर चेंज होएगा। एक अंदर से देने का कि चुप हो जा अभी, बस तेरा बहुत लिया मैंने, वो ऐसे आधा तो चूहा मर ही जाएगा।
आपके व्यूज हैं, आप रखो ना अपने पास, जबरदस्ती थोप क्यों रहे हो? ये प्रॉब्लम है ना, पीपल से नहीं व्हाट कह को उसके वश में चलने का, मेरे को थोड़ा डिबेट हो गया था. मतलब आज़ादी दो लोगों को रहने की, आज़ादी से उनको सबको हक है अपने तरह से सोचने का, अपनी ज़िंदगी बनाने का और अपने उसूलों पे चलने का, अपनी तरह से जीने का. मतलब फ्रीडम है, कितने बजे उठना है, क्या करना है, कितना खर्च करना है, क्या पहनना है, कैसे रिश्तेदारी निभानी है, बिजनेस कैसे करना है, ऑफिस कैसे जाना है, वो आपका अपना मन है, आपकी अपनी है. उसमें कोई किसी को कुछ नहीं कहना चाहिए, अनलेस वो किसी को परेशान कर रहा है. और लोग अगर आपकी ज़िंदगी में इंटरफेयर करते हैं, चाहे वो कंपटीशन है, चाहे वो एक तकलीफ़ है, या किसी का स्वभाव ही ख़राब होता है, वो कहीं पे भी जाएगा वो सेम चीज़ करेगा. ऐसा नहीं है वो आपके लिए तंग कर रहा है, वो आपको कर रहा है, वो किधर भी जाएगा वो सेम स्वभाव, क्योंकि इंसान मर जाता है उसको स्वभाव नहीं मरता है, शरीर मरता है मन नहीं मरता है. उसको आप कहीं पे भी जन्म दे दो, वो सेम चीज कर रही है, कर रहा है ना. उसको आप अच्छे वातावरण में भी रख दो, जिसके लिए लोग तरसते हैं वो वातावरण में रह के बुरा है, उसके ऊपर वो अच्छी चीज का असर ही नहीं होता है, क्योंकि उस चीज को, उस इंसान को आप कहीं पे भी रखो, उसके अंदर जो पोल्यूशन है वो तो सब जगह सबको पोल्यूट कर रहा है. प्रॉब्लम तो ये है ना, आश्रम में रहो कि घर में रहो कि हिमालय में रहो कि गुफा में रहो, प्रॉब्लम तो मेरा अंदर का है ना, बाहर का तो है ही नहीं ना. यही तो समझ आना चाहिए, यही अध्यात्म है कि सारा प्रॉब्लम तो मेरे अंदर था, वो मैंने अपना प्रॉब्लम खत्म किया, मैं मुक्त हूँ, मैं घर में मुक्त हूँ, मैं कहीं पे भी जाती हूँ मैं मुक्त हूँ, क्योंकि मैं विचारों से सबसे मुक्त हूँ. मेरे अंदर अच्छे विचार हैं, मैं अच्छी औरत हूँ, मैं कुछ गलत नहीं कर रही, मेरे को हमेशा हर जगह अच्छा लगता है. ये थोड़ी कि मेडिटेशन में अच्छा लग रहा है, 12 घंटा मेडिटेशन कुछ जरूरत नहीं है. कम करो, इंटेंसिफाइड करो, डायनामिक करो एंड कम आउट ऑफ इट एज अ पावरफुल वुमन. घंटे घंटे कुछ नहीं होता, ताकत है खींचने की. ध्यान में भी अपनी ताकत होती है कि जो हमको भगवान ने एनवायरमेंट दिया है उसमें से आप कितना ले पाते हो. टाइम का ऐसा कुछ नहीं है कि 1 घंटा करना, मैं इनको किसी को कुछ टाइम नहीं दे रखा है. 5 मिनट करने पर वो शायद इतना पावरफुल होएगा कि आप 2 घंटे तक सेटल नहीं हो पा रहोगे, क्योंकि आज के ज़माने में मैं किसी से उम्मीद नहीं करती कि वो 1 घंटा भी मेडिटेशन करे. नहीं है टाइम किसी को, शहर वालों को तो बिल्कुल नहीं है. पर वो इतनी पावर खुद की बढ़ा दो अपने ध्यान करने की, इतनी डिटैचमेंट की कि जब आप करने बैठे हो तो कुछ दुनिया ही नहीं है. प्रॉब्लम क्या होएगा, 4 घंटे बैठेंगे जो हुआ है संसार में उसके ऊपर इतना चिंतन मनन होएगा, वो 4 घंटा बेकार है. तो आपने तो अपने माइंड को पावरफुल बनाया ही नहीं कि आपको असर ना हो. तो जो चीज़ बहुत पावरफुल हो चुकी है, जिसको मैं कंट्रोल नहीं कर पा रहा हूँ या कर पा रही हूँ, और वो मुझे बार बार अटैक करती है या मुझे तंग कर रही है, जिससे मेरा एक नॉर्मल लाइफ बिगड़ चुका है, उसको तो आपको ख़त्म करना ही पड़ेगा, क्योंकि टाइम दे दिया, समझा दिया, सब हो गया. तो वो भी तो हमको, हमारी नॉर्मल लाइफ हेल्थ, मेंटल हेल्थ सबको अफेक्ट कर रहा है. मैं अगर मेंटली बीमार हो गई मुझे कौन देखेगा? थिंक, मेरे को डिप्रेशन हो गया मुझे कौन संभाल सकेगा? मेरे को डिमेंशिया हो गया मेरे को कौन देखेगा? मुझे कोई बीमारी ऐसी लग गई, मेंटल की बात कर रही हूँ, जिसमें मेरा मन कभी खुश नहीं रहेगा, मैं उदास उदास रहूंगी, कौन मुझे हेल्प करेगा? तो क्या हमको समझ नहीं आ रही कि एक लिमिट हो गई है, कि मेरा मन थक गया है, मेरा शरीर थक गया है, मेरे से सहन नहीं हो रहा, मैंने बहुत कोशिश कर दी, सालों साल बीत गए, वो रिलेशन नहीं बनता, वो बातें नहीं बनती, चीज़ें बदतर हो रही हैं, अभी क्या करने का है, फैसला करने का है? क्योंकि मैं थोड़ी पागल होने वाली हूँ तेरे पीछे, तू तो पागल मुझे कर ही चुकी है. तो ऐसा टफ स्टैंड लेना पड़ेगा, क्योंकि जो आपकी प्रॉब्लम है और कोई सलूशन नहीं है उसका. इनकी कोई खास बात थी तो मैंने ऐसा बोला, सबके लिए एप्लीकेबल नहीं है. इनका कोई था मन में, कोई बात थी तो उसका मैंने जवाब दिया. कि जब बाहर के इन्फ्लुएंसेस बहुत ज़्यादा आपके बिना बात के अगेंस्ट हो जाते हैं और आप सब कोशिश कर चुके होते हो, तो फिर हार्ड स्टैंड लेना पड़ता है, क्योंकि सामने वाला भी ढीठ है,
शरीफ तो नहीं है, तो जो ढीठ होता है, जो बहुत ही स्टबन होता है, उसके साथ कैसे डील किया जाता है? उसे ज़्यादा स्टबन होना चाहिए और उसको उसकी जो जगह वहाँ बिठाना चाहिए। सबकी अपनी जगह है, होगा कोई करोड़पति बैठा है अपनी जगह, तुम्हारी भी तो कोई जगह है, तुमको क्यों कोई गिरा रहा है बार बार? तुम कुछ नहीं और वही लोग सब हैं सब कुछ। एक नौकरानी की भी, नौकर की भी जगह होती है, उसका काम वही कर सकता है या कर सकती है, हम नहीं कर सकते, उसको डिमीन करने की जरूरत नहीं है, उसकी उसकी जगह बिल्कुल सही है, वो भी रिस्पेक्टेड है। तो हम क्या हैं? हमको क्यों कोई हमारे रिस्पेक्ट, सेल्फ रिस्पेक्ट से गिरा रहा है? और आप क्यों गिरती हो? आपका अपना सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है? आप ऐसी फालतू हो? बिल्कुल फालतू नहीं है, हम बहुत अच्छे हैं। हमने क्या कुछ अचीव नहीं किया है लाइफ में? हम ऐसे निखट्टू और ऐसे यूजलेस, वर्थलेस लोग हैं जिसने अपना जीवन बर्बाद किया? कोई नहीं किया, बहुत अच्छा जीवन बनाया हमने। और बियॉन्ड अ पॉइंट तू मुझे अगर सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं देगा तो फिर मेरे को लेनी आती है, मैं लेके रहेगी, एंड यू गेट लॉस्ट। उसको उसकी जगह पे बिठाने का कि तू वर्थलेस है, तू इधर बैठेगा, थोड़ा ज्यादा हो गया ना। क्योंकि ये लोगों को मन से निकालना चाहिए ना, ये औरत है, अबला है, अकेली है, इसका कोई सहारा नहीं है। किसने बोला सहारा नहीं है? मेरे अंदर की पावर देखेगा ना तो तुम लोग सब असहारा वाले हो। तेरे को मेरी जरूरत पड़नी चाहिए और पड़ती है। प्रॉब्लम है तो मेरे पास ही आएगा ना, फिर असहारा और सहारा, व्हाट इज दिस? सो लेट्स गेट ओवर दिस जेंडर बिजनेस, बिकॉज इफ यू डोंट थिंक देर इज अ जेंडर, पीपल विल स्टॉप लुकिंग एट यू एज अ मैन और अ वुमन। Stop looking at people as men, as boys, as girls. Like, कुछ ऐसा छोटा छोटा मत देखो। जैसा आप अपने लिए सोच रहे हो वैसा लोग आपको ट्रीट करेंगे। जैसा आप अपने आप को रिगार्ड करते हो, लोग आपको वैसा ही करेंगे। अगर आप ज्यादा ही सॉफ्ट हो और सबको कहते हो नहीं कोई नहीं बेचारा मेरा भाई है, नहीं नहीं मेरा नेबर है, अरे ये तो ऐसा ही है, बस हुआ ना। वो आपको सारी जिंदगी एक्सप्लॉइट करेगा या परेशान करेगा या मेंटली आपको कंट्रोल करना चाहेगा। किसी को हक नहीं है हमको मेंटली कंट्रोल करने का। ओनली गॉड हैज द पावर टू कंट्रोल आवर माइंड, एंड अलाउ गॉड एंड गुरुज कि वो अच्छे से ऑल्टर करके देंगे, अच्छा सा सुंदर सा बना के देंगे। मेरी इच्छा पूर्ति के लिए मैं क्या अपने माइंड पावर्स आपको कंट्रोल करने के लिए करूं? इट बॉइल्स डाउन टू दैट। साइकिक पावर, ऑकल्ट पावर सब रबिश है, कुछ नहीं है। होंगे आपके पास साइकिक पावर्स, ऑकल्ट पावर, आपको जैसे यूज करना है करो, मेरे पे यूज नहीं कर सकता कोई। बी दैट टफ है, ठीक है, किसी के पास है उनको मुबारक हो। किसी से नहीं डरना। बस हुआ। आपको कुछ कहना है? हुआ? हाँ जी, कहिए कहिए, उनको माइक दे दो। We'll just say a closing prayer. और ये जो मैंने बात बोली है ये एक जन्म की बात नहीं है, इतना पुराना एसोसिएशन होता है ये जो
ग्रुप कर्मास होते हैं, ये बहुत पुराने होते हैं. ये जो आपको जो पैटर्न दिख रहा है, ये आज का पैटर्न नहीं है. और इस तरह हम गिरते भी हैं, कोई हमें गिरा भी सकता है, कमज़ोर कर सकता है. या गिरता है मतलब हमको अपनी प्रोग्रेस करनी चाहिए और लोगों के इन्फ्लुएंस से कोई डिसीशन एक्शन नहीं करना चाहिए. ये मेरा इन शॉर्ट ये मतलब था कि आपको अंदर से आपके गुरुजी की आवाज़ आती है, आपको अंदर से रोशनी